ओके सचिन, स्टार्टेड द रिकॉर्डिंग. या थैंक यू. सो अ वेरी गुड मॉर्निंग टू वन एंड ऑल कनेक्टेड विद अस फ्रॉम ऑल अक्रॉस द कंट्री. आई एम अक्षय सिंह राणावत एंड आई वेलकम यू ऑल ऑन बिहाफ ऑफ CCS, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ एग्रीकल्चरल मार्केटिंग, जयपुर, टू द वेबिनार सीरीज ऑफ किसान मित्र ऑन एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी ऑफ मार्केट फॉर मार्केटिंग, ऑर्गेनाइज बाई CCS नियाम इन कोलेबरेशन विद प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर्स ऑफिस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. CCS, National Institute of Agriculture and Marketing, Jaipur, is an autonomous organization established by the Ministry of Agriculture and Farmers Welfare, Government of India, to cater various agriculture-related aspects such as training, research, consultancy, education in the field of agricultural marketing. CCS NIAM can be and is globally recognized as the center of excellence in the Southeast Asia majorly. Kisan Mitra, or as we call it, Friends of Farmer, is an initiative by Principal Scientific Advisor Office in collaboration or slash partnership with CCS NIAM. The objective of this institute, of this initiative, is to bring technologies to farmers and reverse migrants who have moved to or diverted to rural background due to the impact of COVID-19. Under this initiative, more than 1,000 technologies have been identified by various organizations and institutes like ICAR institutions, NABARD, Ministry of Rural Development, ISRO, Gates and Melinda Foundations. On the supply side of this, of the technology providers, there are innovators, entrepreneurs, researchers in academic and research institutions talking about their technology. Considering the demand side, we have webinar participants ranging from agribusiness enthusiasts, government functionaries, agribusiness companies, to even agribusiness stakeholders who are keen on knowing about these agricultural technologies. Moving towards today's session or webinar, we will be discussing on the subject of integrated sugarcane cultivation technology, Ganna Master. This technology is brought and proceeded further by, for that we have Dr. Ankush Shurmule with us, and he's a PhD in agriculture and is an entomologist. He is working as a sugarcane consultant and an advisor all across the country. He is also an expert on pest management field and is currently working as the CEO of the Ganna Master Agro Industries Private Limited. And the company deals majorly with sugarcane consultation and product development. Dr. Ankush, I welcome you on behalf of CCS NIAM. Sir, unmute. So I'll be sharing screen on his behalf, and Dr. Ankush will take it further. Sachin, can you unmute him, please? Sachin? Dr. Ankush, aap unmute kariye, please. Aapke niche ek aa raha hoga sir. Aapko meri awaaz aa rahi hai, right? अनम्यूट करिए, अनम्यूट, आपका माइक म्यूट है, नीचे एक लोगो आ रहा है सर, म्यूट अनम्यूट का, स्क्रीन पे देखिए. सचिन, हाँ जी डॉक्टर, सचिन कुछ गिव मी वन मिनट, मैं एक बार टेक्निकल टीम को बोलता हूँ. मैं एक बार स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ सर, उसके बाद आप PPT फॉरवर्ड कर दीजिए, ठीक है? PPT विजिबल है सर आपको? ओके, टेक्निकल टीम एक बार सर को प्लीज अनम्यूट कर दीजिए. ओके ओके राइट. सभी किसान भाइयों को और जो भी टेक्निकल पर्सन है इस वेबिनार में, तो सभी को मेरा सादर प्रणाम. मायसेल्फ डॉक्टर अंकुश चोरमुले, आई एम फ्रॉम स्मॉल विलेज फ्रॉम महाराष्ट्र नियर इन सांगली डिस्ट्रिक्ट. तो सांगली डिस्ट्रिक्ट में आस्था एक नाम का एक टाउन है, तो वहां से मैं बिलोंग करता हूँ.
I had completed my PhD in agriculture entomology from MPKV Rahuri, महात्मा फुले कृषि विद्यापीठ राहुरी से मैंने एंटोमोलॉजी में कीट शास्त्र में पीएचडी किया है। और 2017 में पीएचडी कंप्लीट करने के बाद आई एम वर्किंग एज शुगर केन कंसल्टेंट एज वेल एज पेस्ट मैनेजमेंट कंसल्टेंट अक्रॉस द इंडिया। तो बहुत सारे इंस्टीट्यूट के साथ भी कनेक्शन है। वन मोर थिंग अबाउट मी इज दैट कि गन्ने में शुगर केन में फर्स्ट टाइम इंडिया में फॉल और वीवर्म मीन्स स्पोडोप्टेरा फ्रुजीफर्टा का जो इन्फेस्टेशन नोट किया, तो वो फर्स्ट टाइम इंडिया में मैंने महाराष्ट्र में नोट किया है। सो आई हैव रिकॉर्डेड दैट एंड दैट इज वेरी ऑनर फॉर मी। तो लगभग एक 8-9 साल से हम शुगर केन के प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी में काम कर रहे हैं। और हमारी एक टीम है जिस टीम में हम 6 लोग काम करते हैं। तो इसमें एक प्रोग्रेसिव फार्मर्स है, सुरेश कबाड़ी जी, सबको पता होगा, गन्ने में बहुत माहिर पर्सन है वो। वो एक हमारे टीम में है। अमोल पाटिल, विजय मखदूम, प्रकाश खोत एंड प्रसाद पवार, ये हम सब मिलके एक टेक्नोलॉजी पे 5-6 साल काम कर रहे हैं। और अभी लास्ट साल में हमने वो टेक्नोलॉजी फार्मर के लिए भी रिलीज कर दी है। तो वो व्हाट इज शुगर केन प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी दैट वी गिव द नेम गन्ना मास्टर एंड वी हैव अवर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी ऑल्सो। आई विल इंट्रोड्यूस अबाउट दैट लेटर ऑन। तो व्हाट इज गन्ना मास्टर प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी मीन्स एग्जैक्टली डिफरेंस क्या है गन्ना मास्टर टेक्नोलॉजी में और अभी जो किसान अभी गन्ने की खेती कर रहे हैं, तो उसमें और इसमें क्या डिफरेंस है ये हम देखेंगे। किसान भाइयों जो भी अभी यहाँ पे गन्ना किसान जुड़े होंगे तो उन सभी को तो पता होगा कि बहुत साल से हम गन्ने की खेती तो करते आ रहे हैं। पर जो एक सातत्य रहना चाहिए, हर एक साल 100 टन का यील्ड पर एकड़ निकालना है, तो ये बहुत डिफिकल्ट है सभी किसानों को। तो अभी यहाँ पे आप देखोगे कि हर एक साल एक 80 टन यील्ड, चलो आप पकड़ के चलो, तो हर एक साल 80 टन यील्ड तो निकलना चाहिए। इसके लिए लैंड का प्रिपरेशन से सभी सीड का प्रयोग कौन सा करना चाहिए, बहुत सारे फर्टिलाइजर का डोज कैसे देना चाहिए, जो पीजीआर से उसका यूज कैसे करना चाहिए, ये सभी चीजें बहुत मायने रखती है किसान मित्रों। तो गन्ने में हम जो अभी महाराष्ट्र के जो किसान है, तो महाराष्ट्र के बहुत सारे किसान 100 मेट्रिक टन पर एकड़, मैं फिर से बोल रहा हूँ, 100 मेट्रिक टन पर एकड़, मीन्स आप नॉर्थ में देखोगे तो वो कुंटल के हिसाब से वहां पे गन्ने की खेती होती है, तो 1000 कुंटल पर एकड़, तो इतना यील्ड बहुत सारे किसान हमारे यहाँ पे भी निकालते हैं। तो ये जो यील्ड है, ये यील्ड निकालने के लिए जमीन की तैयारी और क्रॉप रोटेशन बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये इसमें हमने हमारे एक अभ्यास से कुछ नई तकनीकें खोज की निकाली है। तो इसमें किसानों को भी बहुत ज्यादा फायदा हो रहा है और आगे चल के ये जो हम 150 टन का भी टारगेट रख के अभी काम कर रहे हैं। तो मित्रों अभी आप स्क्रीन पे तो देख पा रहे होंगे एक ट्रैक्टर। अभी हम तकनीक को ही शुरुआत करेंगे। लगभग 15 से 16 पॉइंट आएंगे इस गन्ना मास्टर टेक्नोलॉजी में। और जो कुछ प्रोडक्ट है जो किसानों के लिए बनाए हैं, उसका थोड़ा इंट्रोडक्शन लास्ट में आएगा। तो पहले जमीन की तैयारी बहुत इम्पोर्टेंट है किसान भाइयों। जमीन की तैयारी गन्ने के या यील्ड लेने के लिए, गन्ने का 100 टन का यील्ड लेने के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आप अभी एक फोटोग्राफ में देख रहे हो कि ट्रैक्टर चल रहा है, ट्रैक्टर के पीछे एक दो आदमी बैठे हैं, सिंगल मोल बोल प्लाऊ है वहां पे ट्रैक्टर को जोड़ा है, सिंगल फाई उसको हम यहाँ पे मराठी में बोलते हैं लोकल लैंग्वेज में। और आपको लेफ्ट हैंड साइड में दिख रहा होगा कि वहां पे चने का भी क्रॉप है और चने का क्रॉप वैसे ही पलटी किया जा रहा है। किसान भाइयों अभी कौन से भी क्रॉप का आप यील्ड के बारे में सोचोगे तो जमीन की तैयारी और ऑर्गेनिक कार्बन, ये दो चीजें बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप कितना भी रासायनिक खाद डालो जमीन में, पर जो यील्ड मिलेगी आपको वो आगे चलते कम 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 होती जाएगी। पर आप जमीन की तैयारी पे ध्यान दोगे, जमीन को ही आप पहलवान बनाओगे, तो
तो आगे चल के आपका यील्ड भी बढ़ेगा, क्योंकि क्या है, सॉइल जो है वो सॉइल जीती रहनी चाहिए हमेशा, क्योंकि हमें यील्ड सॉइल से लेना है। जो भी हम न्यूट्रिएंट ऐड करेंगे तो सॉइल से ही न्यूट्रिएंट ऐड करेंगे, हम सॉइल में ही ऐड करेंगे, तो जो भी क्रॉप लेगा वो सॉइल से ही लेगा। तो इसके लिए गन्ने में अच्छी यील्ड के लिए लैंड प्रिपरेशन बहुत जरूरी है। हम क्या बताते हैं, हम किसान को ये सजेस्ट करते हैं कि 2 टाइम प्लॉइंग करना चाहिए गन्ने का भी, जो भी खेत है। फॉलोइंग ऑफ लैंड मीन्स लैंड फॉलो रखना बहुत ही जरूरी है। ये जो अभी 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 आप देख रहे हो, ये चने का जो क्रॉप है, ये चने का क्रॉप पूरा पलटी करके जमीन में ही गाड़ दिया जा रहा है। ये चने का क्रॉप नेचुरली जमीन का हार्ड पैन ब्रेक करने में मदद करता है, क्योंकि चने को बहुत कम पानी लगता है और हार्ड पैन ब्रेक करने में हमें सब सॉइलर सॉइल में चलाना पड़ता है। जमीन के नीचे का जो लेयर है, पोर्शन है, वो पूरा पक्का हो जाता है। तो इससे क्या होता है, रूट डेवलपमेंट बहुत स्टॉप हो जाता है। तो गन्ने में, गन्ना एक ऐसा क्रॉप है कि 12 महीने से 16 महीने तक यहाँ पे महाराष्ट्र में रखा जाता है। तो उस टाइम रूट डेवलपमेंट, सॉइल एरिएशन अच्छा रहना चाहिए, वाटर का ड्रेनेज पूरा हो जाना चाहिए। इसके लिए जमीन जमीन में पोरोसिटी बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो इसके लिए हम ये सजेस्ट करते हैं कि आप चने का क्रॉप लीजिए रबी में। और ये चने का क्रॉप लेने के बाद सॉइल में एक तो नाइट्रोजन भी ऐड हो जाता है, हार्ड पैन भी ब्रेक होता है। ये बहुत सारी चीजें यहाँ पे ध्यान में रखने की जरूरत है। आप अभी देख पा रहे होंगे कि ये जो ट्रैक्टर है, ट्रैक्टर के पीछे आपको बहुत सारे पंछी भी दिखाई देंगे। तो ये दिस विल एक्ट एज अ नेचुरल पेस्ट कंट्रोल मैकेनिज्म, ये नेचुरली पेस्ट कंट्रोल करने में आपको मदद करेंगे। जो भी सॉइल बॉर्न पेस्ट है, नहीं तो कोई हाइबरनेटिंग स्टेज है, ये सभी हाइबरनेटिंग स्टेजेस सॉइल बॉर्न पेस्ट की होती है, ये पूरा ये खा जाते हैं। तो जमीन में नेचुरली पेस्ट मैनेजमेंट हो जाता है। इसके लिए किसान भाइयों को एक चीज ध्यान में रखनी चाहिए, ये जब हम प्लाउइंग कर रहे हैं, ये प्लाउइंग हम मॉर्निंग को करना चाहिए जल्दी, नहीं तो इवनिंग में 5 बजे के बाद, क्योंकि इस टाइम ये जो पंछी है इनकी एक्टिविटीज बहुत ज्यादा रहती है और हमें ये पेस्ट मैनेजमेंट में भी बहुत काम करते हैं। ये तो चीज हुई, ये तो बात हुई प्लॉविंग की और जमीन में कौन सा क्रॉप लेना चाहिए। इसके अलावा हम हरा खाद जो बोलते हैं, ग्रीन मैन्यूरिंग क्रॉप, तो ग्रीन मैन्यूरिंग क्रॉप भी हम हमारे टेक्नोलॉजी में फार्मर्स को सजेस्ट करते हैं। इसमें ताग सनहेम, मराठी में उसको ताग बोलते हैं, नहीं तो धैंचा नाम का एक आता है ग्रीन मैन्यूरिंग क्रॉप। तो वो ग्रीन मैन्यूरिंग क्रॉप सीजन के पहले हम किसानों को लेने के लिए सजेस्ट करते हैं। इससे क्या होता है, इससे भी सॉइल पोरोसिटी और जमीन में एनपीके भी ऐड किया जाता है। इससे गन्ने के जो रूट की डेवलपमेंट है, वो रूट की डेवलपमेंट बहुत अच्छी हो जाती है। थोड़ा स्लाइड आगे लीजिए एक बार। तो ये जो पूरा बेल्ट है गन्ने का जो पूरा बेल्ट है, ये महाराष्ट्र में है, कर्नाटक में है, उत्तर प्रदेश में है, तमिलनाडु में है, पर बहुत जगह पे क्या होता है किसान भाइयों, गन्ने का जो ट्रैश निकलता है, अभी आप फोटोग्राफ में देख रहे होंगे गन्ने का ट्रैश कट कर रही है इम्प्लीमेंट, तो गन्ने का ट्रैश निकलता है वो बहुत जगह पे किसान भाई जला देते हैं फील्ड में। जला देने के बाद हमारा लॉस क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो पूरा जो ट्रैश है, 1 एकड़ गन्ने में 5 से 6 टन गन्ने का ट्रैश निकलता है, ये सूखी पत्तियां। और ये सूखी पत्तियां हम जब भी जला डालते हैं तो सॉइल में जो भी नेचुरल इनिमीज है वहां पे, वो तो हीट से मर जाते हैं, एक बात। दूसरी बात, टेम्परेचर डेवलप होता है सॉइल में, तो वो सॉइल में टेम्परेचर जो डेवलप होता है उसकी वजह से ऊपर का पूरा लेयर जो सॉइल का है वो पूरा जल जाता है। जो भी ऑर्गेनिक कार्बन है, ऑर्गेनिक मटेरियल जो भी हम ऐड कर रहे हैं, वो पूरा जल जाता है। ये हमारे लिए बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण घटना बात है कि बहुत सारे किसान इसको जलाने में रखते हैं। तो ये जलाना नहीं चाहिए, ये बात हम किसानों को बताते हैं। इससे बहुत चीजों का फायदा है। एक तो
जो भी सॉइल में हम सॉइल से ले रहे हैं वही सॉइल में ऐड कर रहे हैं, मीन्स 5 से 6 टन ऑर्गेनिक मैटर जो है हम ऐड कर रहे हैं। ऐसा आप देख पा रहे हो, ये जो पूरा कट करके आप फार्म में डालोगे तो ये जल्दी से डिकम्पोज हो जाएगा। तो 3 से 4 3 महीने में ये पूरा डिकम्पोज होके सॉइल में घुल जाएगा। तो ये एक चीज, इससे एक बात होती है कि जब समर में वाटर की डिफिशियट होती है तो ये जो पत्ते हैं सॉइल में ये वाटर लेवल मेंटेन रखते हैं सॉइल में। तो वाटर की लेवल मेंटेन रखने से पानी इधर उधर कम भी हो गया एक दो टाइम इरिगेशन तो भी कुछ फर्क नहीं पड़ता, एक बात। दूसरी बात, ये लेयर सॉइल पे होने से इस जमीन की धूप बहुत कम होती है, पानी का इवेपोरेशन भी कम होता है। बहुत सारे किसान महाराष्ट्र में और बाहर भी ये सोचते हैं कि पत्ते रखने से रैट का, मूषक का बहुत प्रॉब्लम आता है फील्ड में, और व्हाइट ग्रब का। ये जो दो बातें हैं, ये दो बातें किसानों को ध्यान में रखनी चाहिए कि व्हाइट ग्रब जो पेस्ट है, जो उसका तो पत्ते रखने के साथ कुछ रिलेशन नहीं है, पर जो रैट है वो थोड़े बढ़ जाते हैं, तो इसके लिए हमें थोड़ा इलाज फील्ड में करना पड़ेगा, पर वो भी पॉसिबल है, वो हम कर सकते हैं। तो एक बात है, जो लैंड प्रिपरेशन हम बता रहे हैं, ये जमीन शुरुआत में ही पहलवान बनाना बहुत जरूरी है, क्योंकि क्या है, अभी 3 3 साल तक गन्ने का क्रॉप रहेगा, मेन क्रॉप और पैड़ी जो बोलते हैं हम, रटून बोलते हैं, तो रटून क्रॉप फील्ड में रहता है। ये 3 साल हमें लैंड प्रिपरेशन में कुछ भी टाइम नहीं मिलता, तो पहले ही जमीन की तैयारी बहुत अच्छी करनी पड़ती है। तो यील्ड, जब हम 100 टन की बात करते हैं गन्ने में हम 100 टन की जब बात करते हैं, तो उसमें प्लांटिंग डिस्टेंस किसान भाइयों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्या है, बहुत जगह पे 3 फीट या 2.5 फीट का ही डिस्टेंस दो लाइन में रखा जाता है, तो प्लांटिंग डिस्टेंस इसमें किसान भाइयों खूब इंपॉर्टेंट है। तो प्लांटिंग डिस्टेंस के साथ साथ ही आप कौन सी प्लांटिंग मेथड यूज कर रहे हो, सिंगल बर्ड यूज कर रहे हो, टू बर्ड बर्ड का सेट यूज कर रहे हो, तो वो भी बहुत चीजें इंपॉर्टेंट है। तो 100 टन के लिए किसान भाइयों क्या, तो चला रहा है, और हमने भी उसी के हिसाब से 8 साल काम किया है। हमारा जो जितना भी लैंड है उसमें 1 स्क्वायर फीट में एक गन्ना, ऐसा प्लांट पॉपुलेशन हमें रखना है, मीन्स 1 एकड़ में 40,000 स्क्वायर, 40,000 43 टन के हिसाब से गन्ने है, तो हमें 1 एकड़ में लगभग 40,000 गन्ने रखने चाहिए, और एक गन्ना 2 से 2.5 किलो हो गया तो ये पूरा 100 टन बच जाएगा। तो इसके लिए हमें क्या करना है, वाइडर स्पेसिंग पे जाना है, 4.5 फीट से 6 फीट तक आप प्लांट हो। आप बोलोगे कौन सा है, तो आइडियल डिस्टेंस 5 बाय 1.5 फीट, मीन्स दो लाइन में डिस्टेंस 5 फीट चाहिए, और दो सेट में और दो पौधों में डिस्टेंस 1.5 फीट चाहिए। ये बहुत आइडियल डिस्टेंस है। ये आइडियल डिस्टेंस आप 7 से 8 फुटाव एक गड्ढे में आप रख सकते हैं, तो आपके 40,000 का जो पॉपुलेशन है, ये 40,000 का पॉपुलेशन भी आपको मिलेगा। थोड़ा स्लाइड आगे लीजिए। बहुत सारे फील्ड में आप उसमें शुगर केन की वैरायटी कौन सी आप यूज कर रहे हो, ये शुगर केन की वैरायटी भी बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो एक एक स्लाइड रहेगी, तो ये भी क्रॉप रेसिड्यू में आता है। हमारे यहाँ पे बहुत सारी जगह पे केले का क्रॉप भी लिया जाता है, और केले के बाद गन्ने का पेंशन लिया जाता है। केले का जितना भी रेसिड्यू निकलता है फील्ड में, ये ऐसे बहुत बड़े रोटावेटर के साथ ये उसको कट करके फील्ड में ही ऐड किया जाता है। 1 एकड़ केले के फील्ड में लगभग 15 से 20 टन ये रेसिड्यू निकलता है, और इस रेसिड्यू जब हम सॉइल में ऐड करेंगे तो सॉइल हमारा ऑर्गेनिक मैटर रिच तो होगा, तो दिस विल ऐड एक्स्ट्रा यील्ड इन आवर शुगर केन। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। तो हम थे कि गन्ने में कौन सी वैरायटी का यूज करें। बहुत सारी जगह पे लोकल वैरायटी पॉपुलर है, तो महाराष्ट्र का, ये महाराष्ट्र के यदि यदि बात करें तो महाराष्ट्र में 2 3 4 वैरायटीज बहुत पॉपुलर है, उसमें 860 032, ये नोवेल केन है महाराष्ट्र में, मिरेकल बोल सकते हो आप, वैरायटी महाराष्ट्र में बहुत जगह पे चलती है।
8632 की खासियत यह है, ये कम पानी में भी चलता है, कौन से भी सीजन में, अगली हो, प्री सीजनल हो, नहीं तो शुरू प्लांटेशन हो, कौन से भी प्लांटेशन में ये फिट होता है। इसमें फुटाव की कुछ समस्या नहीं है, बहुत जगह पे अच्छा फुटाव भी मिल जाता है। तो ये एक वैरायटी हम यहाँ पे करते हैं, 200 एक महाराष्ट्र में अच्छी वैरायटी है, वो भी एक वैरायटी है, वो एक है और 8005, ये तीन वैरायटीज है, 200 10000, 200 भी तीनों सीजन में चलती है, 10001 और 8005, ये जो दो वैरायटीज है, ये दो वैरायटीज 12 महीने के लिए है। आप नॉर्थ में देखोगे तो यूपी में तो 200 बहुत जगह पे चलते हैं, और मुझे लगता है इसका गन्ने का 238 238 है, तो वैरायटी नॉर्थ में आती चलती है। जो हम शुगर केन की वैरायटी सिलेक्ट कर रहे हैं, वो वैरायटी हमें पैडी पैडी में भी अच्छी अच्छा फुटाव देना चाहिए और फर्स्ट क्रॉप में भी अच्छी मिलनी चाहिए, तो ये वैरायटीज हमें यूज करनी चाहिए। और जो गन्ने का आप बीज यूज कर रहे हो, थोड़ा स्लाइड आगे लीजिए, बीज जो है वो तो जो बीज है ये 9 से 10 महीने का एज है, वो उसी एज का होना चाहिए। किसान भाइयों, अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हो, टिश्यू कल्चर का बीज हम हमारे खेत में किसानों के लिए बनाते हैं, आप देखोगे ये कट किया है, का स्टाइल भी आपको पता चलेगा कि एक डिफरेंट स्टाइल से कट की करना। तो हम पहले देखेंगे कि जो बीज यूज करना है वो बीज कैसा होना चाहिए, गन्ने का जो बीज है ये 9 से 10 महीने का बीज हो चाहिए उसी का, क्योंकि इस टाइम का ये बीज है ये प्लांटिंग के लिए बहुत अच्छा रहता है, इसमें ग्लूकोज की लेवल भी बहुत होती है, तो जर्मिनेशन। तो ये टिश्यू कल्चर का बीज जो है वो तैयार किया लैब में, तैयार किया हुआ तीसरे स्टेज का है, ये आपको बीज जो दिखाया है तीसरे स्टेज का बीज है, वो बीज पहले जो बीज होता है उसको मोटाई आती नहीं है, तीसरे स्टेज के बाद मोटाई आएगी, और हम फील्ड में लगाने के लिए किसानों को ये होते हैं टिश्यू कल्चर बीज किसानों को यहाँ पे देते हैं। तो एक बात देखिए, आप जो बीज यूज बहुत इंपॉर्टेंट है, 30 to 35% यील्ड में इंक्रीज आप कौन सा बीज यूज कर रहे हो इस पे डिपेंड है। आप अच्छा बीज करिए, 86032 का बीज है, आप ये बीज यूज करोगे तो लगभग जितना भी ये ले रहे हो तो उसमें 30% तक आपको इनाफ मुनाफा मिल सकता है। तो बीज जो भी यूज करना है वो 10 महीने के आगे का बीज हमें फील्ड में नहीं यूज करना है, और उसकी थोड़ी पीडिग्री हमें पता होनी चाहिए कि ये कौन सा बीज हम यूज कर रहे हैं, इसका बैक रिकॉर्ड क्या है, ये थोड़ा हमें जानना चाहिए, तो ही आगे चल के हमें यील्ड कितना लेना है ये हम बता सकते हैं। इसमें ये टेक्नोलॉजी का इसमें बीज का प्रयोग, ये बीज का प्रयोग तो हम सभी किसानों को ये टिश्यू प्रयोग करना करने को बोलते हैं, और जो बीज है ये हम किसानों को ये प्रोवाइड करते हैं। आगे चल के किसानों में द्विधा मनस्थिति रहती है, उसमें हम पौधे क्या प्लांटिंग करें या सिर्फ प्लांटिंग करें, तो ये एक किसानों में बहुत द्विधा मनस्थिति डालने वाला क्वेश्चन है, तो मैं इसके बारे में आपसे थोड़ी बात करना चाहूंगा। अभी किसान भाइयों, आप देखोगे तो जो सीड प्लांटेशन हम कर रहे हैं, जो सीड प्लांटेशन हम वो सीड प्लांटेशन जो है वो सीड प्लांटेशन के और एनवायरमेंट के हिसाब से हमें करना चाहिए। जहाँ जिस जिस जगह पे बहुत ज्यादा बारिश होती है उस जगह पे आप पौधे का प्लांटेशन कर सकते हो, और जो जमीन जो बेड्रेन है उसमें अच्छा ड्रेन है तो उस सॉइल में बीज का प्लांटेशन आप कर सकते हो। हमें शुरुआत में ही एक एकड़ में कितने प्लांट लगाना है ये देखना पड़ेगा, क्योंकि क्या है आगे चल के जो 40,000 हमें रखने हैं, ये 40,000 गन्ने जो है ये हम कितना प्लांटिंग डिस्टेंस रखेंगे उस पे ही डिपेंड है। इसके लिए हमें एक एकड़ में कितने पौधे लगाने हैं तो ये हमें देखना पड़ेगा।
आप भी देखोगे 5 बाय 1.5 फीट पे लगा के तो 5,800 के आसपास आपको एक एकड़ में लगने चाहिए। प्लांट पॉपुलेशन डिस्टेंस और आप हमारा प्लांटिंग डिस्टेंस कितना है उस पे डिपेंड करता है। अभी आगे चल के एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है किसान भाइयों कि खाद का यूज कितना करना चाहिए। बहुत सारे किसानों का यही क्वेश्चन रहता है और हम हमारे टेक्नोलॉजी में इंटीग्रेटेड न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट बोलते हैं सभी किसानों को। एक तो एक चीज ये है कि 2 साल में सॉइल करना चाहिए। 2 साल में एक बार सॉइल टेस्टिंग करके हमें सॉइल में क्या ज्यादा है क्या कम है ये तो हमें करना चाहिए और ये चेक करके ही फर्टिलाइजर का डोज मैनेज करना चाहिए। तो अभी हम यहाँ पे 250-150 डोज एनपीके का यूज कर रहे हैं और ये डोज यूज करके हमें लगभग 100 टन के आगे ही यील्ड कंटिन्यूअसली मिल रहा है। तो सॉइल के हिसाब से और लैंड के हिसाब से ही ये जो हम रासायनिक खाद के डोज देने वाले हैं वो डोज सॉइल और एनवायरनमेंट के हिसाब से ही हमें देने पड़ेंगे। एक बात रहती है कि माइक्रो न्यूट्रिएंट का यूज बहुत सारे किसान करते हैं कम करते हैं अभी और क्रॉप में मैंने बताया 12 से 16 ग्राम फील्ड में रहता है तो इसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट की बहुत जरूरत होती है। तो एट द टाइम ऑफ लाइट अर्थिंग अप नहीं तो एट द टाइम ऑफ मेन अर्थिंग अप माइक्रो न्यूट्रिएंट का यूज करना चाहिए। अभी इसमें मार्केट में कॉम्बी पैक भी आते हैं नहीं तो आप सेपरेटली भी यूज कर सकते हो। जो सेपरेटली हम माइक्रो न्यूट्रिएंट यूज करना है वो हमारा फार्म एयर मैन्योर है उसमें हम मैरिनेट करके किसानों को डालने को बोलते हैं क्योंकि उसका यूज नेचुरल चिलेशन होता है और उसका यूज अच्छी तरह से फील्ड में होता है तो ये चीज ध्यान में रखनी चाहिए। अभी बहुत सारे किसानों का एक किसानों की फुटाव में हम हमारे टेक्नोलॉजी में क्या देते आगे चल के हम हमारे हमने हमारे हिसाब से एक पीजीआर का किट बनाया है वो किट भी हम आगे चल के आपको बताएंगे कि उसमें फुटाव के लिए हमने क्या डाला है वो भी बात आपको समझ में आएगी कि फुटाव के लिए किसानों को वैरायटी चूज कर जो कर वो बहुत इम्पोर्टेंट है। रासायनिक खाद का जो डोज उसमें नाइट्रोजन की मात्रा आप शुरुआत के 45 डेज में कितने दे रहे हो ये बहुत इम्पोर्टेंट है। तो हम अभी फर्टिलाइजर के डोज जो दे रहे हैं वो 5 डोज में स्प्लिट करने को किसानों को बोलते हैं। देना तो उतना ही है पर स्प्लिट करके देना है और जो भी देना है वो सॉइल के अंदर देना है ऊपर फेंक के कुछ भी एक भी रासायनिक खाद जो है फर्टिलाइजर है वो नहीं देना है। पूरा एक ट्रेंच निकाल के उसमें गन्ने है वो डालना है और वो डाल के मीन सॉइल के अंदर करना है वो सॉइल के नीचे करना है तो यह बहुत इम्पोर्टेंट है। एक बात किसानों के लिए ध्यान में रखनी चाहिए कि जो मैंने पहले भी बताया था कि 40,000 प्लांट पॉपुलेशन रखने के लिए शुरुआत में एक पौधे को कितने टिलर्स आने चाहिए ये हमें ध्यान में रखना चाहिए। चलो अभी एक एग्जांपल लेते हैं 5 बाय 1.5 है इसमें 7.5 से 8 8 8 गन्ने अच्छे मिलिबल केन्स आने चाहिए। चलो ज्यादा हो ज्यादा गन्ने हो 10 के हिसाब से गन्ने हो तो उस टाइम हमें थिनिंग भी गन्ने में करना पड़ता है। जो जितने गन्ने हम रखेंगे एक पौधे में मैंने अभी बताया 8 गन्ने रखने पड़ते हैं 5 के हिसाब से तो इतना गन्ना इतने गन्ने रखोगे तो उसका पोषण अच्छा होता है और वेट भी अच्छा पकड़ता है। तो ये चीजें किसानों को बहुत ज्यादा ध्यान में रखनी चाहिए। अभी बहुत जगह पे किसान भाई गन्ने पे लेते हैं और ड्रेंचिंग भी करते हैं और स्प्रे और ड्रेंचिंग ये बहुत महत्वपूर्ण चीजें है किसान भाइयों। गन्ने जब शुरुआत के स्टेज में आप गन्ना लगा रहे हो तो उस टाइम रूटिंग के लिए कुछ पीजार से वो बहुत अच्छे से काम करते हैं। बहुत किसानों को जर्मिनेशन का ही प्रॉब्लम आता है गन्ने में तो वो रूटिंग अच्छे से होने के लिए कुछ पीजार्स बहुत अच्छे से काम करते हैं वो पीजार्स का भी यूज किसानों को करना चाहिए। के टाइम में गन्ना एक 30 दिन होता है तो 30 दिन के बाद ही एक दो पीजीआर के स्प्रे आप ले लोगे तो उस टाइम आपको फुटाव में भी बहुत अच्छी हेल्प मिलेगी।
सिर्फ आगे लीजिए, गन्ने में बहुत ही इम्पोर्टेंट है किसान भाइयों, क्योंकि क्या है, जो भी पॉपुलेशन हम फील्ड में रखने वाले हैं तो वो मेंटेन करने का काम अर्थिंग अप करता है। एक तो गन्ने में हमें हीवी अर्थिंग अप, अच्छा अर्थिंग अप करना पड़ता है, 1 से 2 सेट सॉइल में नीचे जानी चाहिए, क्योंकि क्या है, गन्ना एक खड़ा बढ़ता है, और जब नॉर्थ में तो गन्ने का पूरी पूरी बंदाई की जाती है, पर हमारे यहाँ पे महाराष्ट्र में और कर्नाटका में तो गन्ने की बंदाई बंदाई की नहीं जाती। तो इसमें अर्निंग अप बहुत इंपॉर्टेंट है। आप अर्निंग अप अच्छे नहीं करोगे तो जब गन्ना पूरा गिर जाएगा तो पूरा उखड़ के गिर जाएगा, मीन्स उसका रूट भी उखड़ जाएंगे। तो ये नहीं होना है, गन्ना तो गिरेगा, जो गन्ना गिरेगा वही किसान को खड़ा करेगा, एक बात ध्यान में रखिए, जो गन्ना गिरेगा वही किसान को खड़ा करेगा, मीन्स वही अच्छा यील्ड देगा। पर सिर्फ गन्ना पूरा उखड़ के नहीं गिरना चाहिए, सिर्फ ऐसे रेलना चाहिए, एक साइड पे ऐसे रेल गया तो भी हमें कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो ये आगे चल के, एक गन्ना एक ग्रास फैमिली का ही एक क्रॉप है, तो ये आगे चल के वहां से भी ऊपर उठना शुरू हो जाता है। तो ये 2 अर्थिंग अप है, 90 दिनों के बाद एक 120 या 130 दिन में गन्ने के जो 2 अर्थिंग अप है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उस टाइम एक 2 फर्टिलाइजर के डोज हमें देनी चाहिए। जो लाइट अर्थिंग अप है, लाइट अर्थिंग अप हम 72-90 डेज के बीच में किसान उनको बोलते हैं, तो वो लाइट अर्थिंग अप आपके टाइम जो हम मिट्टी गन्ने को लगाते हैं उससे जो भी फुटाव आया है वो उस फुटाव को मोटाई अच्छे से आती है। जो अतिरिक्त फुटाव आगे चल के आने वाला है, मीन्स अभी मैंने बोला कि 8-9-10-9 गन्ने चाहिए, तो 8-9-9 गन्ने चाहिए, तो वो उतने गन्ने जो हमें मिलेंगे तो तभी आगे चल के प्लांट पॉपुलेशन मेंटेन होगा। तो ये चीजें हमें ध्यान में रखनी चाहिए। थोड़ा नेक्स्ट लीजिए स्लाइड। अभी गन्ने में एक चीज हम यहाँ पे बोलते हैं, बहुत जगह पे फॉलो की जाती है, बहुत जगह पे फॉलो की नहीं जाती, तो एक बात है कि गन्ने में सूखी पत्ती निकालना एक प्रैक्टिस हमारे यहाँ पे फॉलो की जाती है, और हम किसानों को ये बोलते हैं, हमारे यहाँ पे किसान भाइयों हम 2 बार गन्ने की ये सूखी पत्तियां निकालने को बोलते हैं। आप अभी प्लॉट में जिस फोटोग्राफ जो देख रहे हो, ये दूसरी बार गन्ने की पत्ती निकालना चालू हो किया है। अर्जिंग अप करने के बाद 150 दिन, 160 दिन, तो उस टाइम हम जो नीचे की जो पत्तियां है गन्ने की सूखी हुई पत्ती, तो वो सूखी पत्तियां निकालने को किसानों को बोलते हैं। उससे क्या होता है, अभी देखिए पॉपुलेशन थोड़ा बहुत कम ज्यादा हो गया तो बहुत वहां पे गन्ने के जो छोटे छोटे ये जो टिलर्स होते हैं उनकी भी डेथ हो जाती है। पॉपुलेशन कितना मेंटेन करना है ये शुरुआत में समझ में नहीं आया, तो एट द टाइम ऑफ जब हम सूखी पत्तियां निकालते हैं उस टाइम भी हम पॉपुलेशन निकाल मेंटेन करने के लिए थोड़ा थिनिंग कर सकते हैं। एक बात ये है किसान भाइयों कि ये सूखी पत्तियां जब हम डी ट्रेसिंग करते हैं तो इसमें एक दो तीन पेस्ट है, जो अभी आप पायरीला देखोगे, नहीं तो मिली बग है, इनका भी पॉपुलेशन कम होता है। और एक चीज ये है कि एरिएशन बहुत अच्छा रहता है सॉइल में, फील्ड में आप देखोगे तो अच्छा एरिएशन जब रहेगा तो गन्ने के मोटाई पे भी वो बहुत मैटर करता है। तो आगे चल के गन्ने की मोटाई अच्छी होने, आप अभी फोटोग्राफ में देख पा रहे हो कि सभी गन्ने एक ही साइज के हैं, और जो इंटरनोड का डिस्टेंस है, इंटरनोड का डिस्टेंस भी लगभग एक जैसा है। तो ये चीजें बहुत ही इम्पोर्टेंट है गन्ने के यील्ड में, तो डी ट्रैशिंग करना ये एक बहुत इम्पोर्टेंट काम है। ये डी ट्रैशिंग 2 बार हम किसानों को बोलते हैं करने को, एक बार 150 दिन के बाद और 220 या 230 दिन के बाद गन्ने का डी ट्रैशिंग करने का हम सुझाव रखते हैं। अभी गन्ने का जो फर्स्ट टाइम डी ट्रैशिंग करना है उसके पहले हम एक रासायनिक खाद का डोज किसानों को बोलते हैं, जो 5वां डोज आएगा यहाँ पे, तो उसमें क्या करना है, एक ट्रेंच लेके, एक साइड में ट्रेंच लेके रासायनिक खाद डाल के उस पर मिट्टी डालनी है। तो ये लास्ट डोज रहेगा, जो 5 डोज में हमने डिवाइड किया है, तो ये 5 डोज में गन्ने का पूरा रासायनिक खाद का डोज एज पर द सॉइल टेस्ट रिपोर्ट। मैं ये अभी फिर से बताना चाहूंगा कि एज पर द सॉइल टेस्ट रिपोर्ट हमें ये गन्ने का जो खाद है वो देना चाहिए। तो एक आगे लीजिए स्लाइड।
किसान भाइयों, हम एक 4 साल, मैंने बोला कि 5-7 साल से गन्ने में काम कर रहे हैं, तो कुछ तकनीक हम रिसर्च प्लॉट जो है उसमें भी बनाई है। आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हो कि इसको हमने, हमारे ही किसान एक है, मेरे ही टीम में हम एक साथ ही काम करते हैं, सुरेश कबाड़ी जी, तो उनके ही नाम से हमने ये पैटर्न किसानों को बताया है कि हमने उसको कबाड़े पैटर्न बोलते हैं। आप स्क्रीन पे देख पा गड्ढे में वो पैर वो सिस्टम की है, सिर्फ इसमें डिस्टेंस जो रखा है वो बहुत ही थोड़ा अभ्यास करके रखा है, ऐसा बोलना चाहूंगा मैं। अभी आप देख रहे हो कि 4.5 फीट 2 लाइन में डिस्टेंस आप देख रहे हो, और उसके बाद जो बाकी की 2 लाइन ले वो 7.5 फीट, 7.5 फीट का पैर रोका प्लांटेशन। प्लांटेशन की एक मेथड हमने एक 4-5 साल से की है, ये लगभग हमें 114 टन का टॉप का यील्ड पर एकड़ 114 टन का टॉप का यील्ड हमें इस फील्ड में मिला है। ये भी एक गन्ना मास्टर टेक्नोलॉजी है कि किसान भाई आप देखोगे तो इसमें का एडवांटेजेस क्या है, 7.5 फीट का जो डिस्टेंस आपको दिखाई दे रहा है, इसमें जो कुबोटा 4 व्हील ड्राइव का कुबोटा ट्रैक्टर है वो अच्छे से चलता है, तो इंटरकल्टीवेशन ऑपरेशन हमें करने में बहुत कुछ दिक्कत नहीं आती। इसमें अर्थिंग सिर्फ एक साइड ही लगता है, तो क्या है, गन्ना जब भी गिरता है बहुत जगह पे गन्ने की बंधाई करनी पड़ती है, तो यहाँ पे गन्ने की आपको बंधाई भी करने की जरूरत नहीं है और गन्ना पूरा उखड़ के भी गिरता नहीं है, ये सिर्फ एक साइड पे ऐसा रेल जाता है, तो इससे एक बात होती है कि गन्ने की ग्रोथ कुछ भी स्टॉप नहीं होती इस मेथड में। इसमें 2 लैटरल आपको दिखाई देगा, ये 4.5 फीट का जो फोटोग्राफ है उसमें देखिए आप, उसको 2 लैटरल आपको दिखाई देंगे, 2 साइड में डाले हैं। तो क्या होता है जब हम अर्थिंग अप करते हैं, का जो 7.5 फीट का पोर्शन है वो पूरा नीचे चला जाता है, और जो 7.5 फीट का उसमें हम सिर्फ पावर टिलर जो है वो फ्रंट पे चलाते हैं, वो पूरा वो पोर्शन ऊपर रहता है। तो पानी जब हम देते हैं 2 लैटरल से, तो पानी जब है पूरा ऊपर से नीचे उतरता है, तो 100% ड्रिप पे आपको प्लांटिंग यूज दिस मेथड, ये बहुत ही अच्छी मेथड है। और थोड़ा डिस्टर्ब ये जो मेथड हम बोल रहे किपाड़े पैटर्न मेथड है, ये जो मेथड से हमने 89 टन पैडी का मीन्स रतून का यील्ड किया है, और जो फर्स्ट क्रॉप है फर्स्ट क्रॉप का 114 टन पर एकड़ का यील्ड हमने लिया है। तो एक अच्छी बात है कि एक नई तकनीक किसानों ने ही खोजी हुई, एक नई तकनीक हम किसानों को दे रहे, तो ये भी हमारे लिए गर्वपूर्ण बात मिस्टर राहब मगोती, सचिन कैन यू प्लीज म्यूट दिस पार्टिसिपेंट्स, राहब मगोती। अब। सचिन आईटी टीम, राहब मगोती कैन यू प्लीज, राहब कैन यू प्लीज म्यूट योरसेल्फ। थैंक यू। किसान ने पहले तो न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट सॉइल से ही किया जाता था, और जगह पे अभी ड्रिप इरिगेशन और ऑटोमेशन बहुत जगह पे यूज किया जाता है। तो ड्रिप इरिगेशन में गन्ने की जो ग्रोथ स्टेजेस है, ग्रोथ स्टेज के हिसाब से कौन से ग्रेड का करना चाहिए, तो इसका भी हम किसानों को एक शेड्यूल देते हैं। तो ये भी शेड्यूल किसान भाइयों पर निर्भर है, जो भी हम किसानों को रासायनिक खाद का जो शेड्यूल देते हैं वो हमारे एमपी के भी राहुल यूनिवर्सिटी ने जो फॉर्मूलेज बनाए हैं, सॉइल में कितना एनपीके है, कितने माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है, उसके हिसाब से ही उस किसान को कैलकुलेट करके दिया जाता है। नहीं तो ऐसे नहीं बोला जाता कि 1 बोरी यूरिया यूरिया डालो, 2 बोरी डीएपी डालो, ऐसा किसी भी किसान को बोला नहीं जाता। इसके लिए सॉइल टेस्टिंग सिर्फ 800 रुपए का या 900 रुपए का आपको एक पर 2 ईयर में खर्चा,
यील्ड में, किसी भी किसान भाई को जब गन्ने की खेती करनी है तो 2 साल में एक बार सॉइल का टेस्टिंग तो करना चाहिए। एक बात है, अभी गन्ने में 4-5 साल पहले बहुत कम स्प्रे पेस्ट मैनेजमेंट और मैनेजमेंट में लेने पड़ते थे, पर जो अभी एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है, बारिश बहुत जगह पे कम ज्यादा हो रही है और इरेगुलर हो रही है, रेन बहुत इरेगुलर है, तो एट दैट टाइम हमें जो स्प्रे का शेड्यूल है क्रॉप पेस्ट मैनेजमेंट के लिए वो भी शुरुआत में रखना है। बहुत सारे लो कॉस्ट टेक्नोलॉजीज भी हमने डेवलप की है, जो हम शुरुआत में 8 दिन के बाद जो छोटी मिट्टी लगाने को बोलते हैं, तो वो मिट्टी लगाने के पहले और जो 40 दिन के बाद एक 2-2 इंच की मिट्टी लगाने को बोलते हैं, तो उसमें जो भी पेस्ट है इसमें अर्ली शूट बोर रहे तो उसका पॉपुलेशन भी कम हो जाता है। और मैंने डिट्रैशन का भी बताया, यह थोड़ी एक्टिविटीज है। रासायनिक जो केमिकल इंसेक्टिसाइड और फंजीसाइड है वो एज नीड बेस्ड यूज करना चाहिए, उसका भी हम PHI वगैरह देख के करते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ पे बहुत सारे किसान अभी गुड़ ऑर्गेनिक गुड़ के लिए भी ट्राई कर रहे हैं और रेसिड्यू फ्री गुड़ के लिए भी और रेसिड्यू फ्री शक्कर के लिए भी ट्राई कर रहे हैं, तो उसके हिसाब से वो उसका PHI और MRL लेवल देख के ही इंसेक्टिसाइड का और फंजीसाइड का स्प्रे वगैरह हम लेते हैं। लास्ट में किसान भाइयों को बताना चाहूंगा एक चीज बहुत देने में, कि आप खर्चा कितना कर रहे हो, क्योंकि अभी ये 100 टन 100 टन का तो मैंने बोल दिया, आप बोले साहब सर जी खर्चा इतना होगा इसको, तो खर्चा बहुत इंपॉर्टेंट है किसान भाइयों। हमारे यहाँ पे रिकवरी पे रेट है महाराष्ट्र में, तो महाराष्ट्र में एज कम्पेयर टू अदर पार्ट रेट अच्छे मिलते हैं, और रिटर्न हमारे यहाँ पे 3,000 के आसपास रेट यहाँ पे मिल जाता है। और 48 जो प्लांटेशन है जो 16 महीने या 18 महीने रहेगा, तो उसके लिए हमारे यहाँ पे 75,000 to 85,000 इस हमारे टेक्नोलॉजी से आप जाओगे तो खर्चा आएगा, और लगभग 100 टन के पार ही आपको यील्ड मिलेगा, इसकी गारंटी हम देते हैं। ये पूरी चीजें आप फॉलो करोगे तो इसके लिए लैंड प्रिपरेशन से ये पूरी चीजें आपको फॉलो करनी पड़ेगी। एक 100 टन का भी आप यील्ड निकालोगे तो 3 लाख के आसपास आपका एक टेंटेटिव पूरे साल का, पूरे सीजन का एक पूरा ये यील्ड रहेगा, ये इतने पैसे मिलेंगे। और 70-75 हजार आप खर्चा भी करोगे तो 2 से 2.25 लाख आपको प्रॉफिट हो सकता है। तो ये सभी चीजें एनवायरनमेंट पे भी डिपेंड है। लगभग जैसे मैंने बोला 7 से 8 साल काम हम कर रहे हैं, तो उसमें बहुत सारी चीजें हमें ऐसी दिखाई दी कि गन्ने में कुछ चीजों कुछ PGR है मार्केट में भी अवेलेबल है, प्लीज ₹1,000 तक एक स्प्रे खर्चा होता है। हमारे यहाँ पे गन्ने में 3 से 4 स्प्रे किसान भाई लेते हैं, तो एक 3-4 हजार स्प्रे पे भी बहुत सारे किसान खर्चा करते हैं। तो एक बात है किसान भाइयों कि इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, तो ये सोच हमारे यहाँ पे हमने हमारा हो या अम्मी शक्करी शुगर केन फार्मर ऐसा एक सोशल मीडिया पे प्लेटफॉर्म हमने चलाया है, और सोशल मीडिया पे उस पे गन्ने के ये प्लेटफॉर्म को लगभग 6 से 8 लाख किसान फॉलो करते हैं। अभी हमारे यहाँ पे हार्वेस्टिंग स्टार्ट हुआ है किसान भाइयों, और बहुत सारे किसान लगभग अब तक 100 से ज्यादा किसान 100 टन+ यील्ड लिए हैं इस पूरे टेक्नोलॉजी का यूज करके, तो ये बात हमारे लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। तो ये चल के आगे हमने सोचा कि सभी ये किसान मिलके ही कुछ किसानों के लिए एक आधा प्रोडक्ट डेवलप करेंगे, तो अभी हमने मैंने टेक्नोलॉजी के बारे में तो बताया, तो अभी ये एक हमने नाम का एक स्टार्ट किया, इसमें जो भी काम इसमें हमारे टेक्नोलॉजी में रजिस्टर करेंगे तो करेंगे, और जो भी नहीं करेंगे उनको भी ये एक किट बनाया हमने लिए शुगर के लिए, तो ये किट का यूज हम करने को बोलते हैं। इसमें शुरुआत में दो ड्रेंचिंग करने को होते हैं और 3 स्प्रे करने में हम किसानों को बोलते हैं, जो 2 ड्रेंचिंग है वो प्लांटिंग के बाद फर्स्ट वीक में और थर्ड वीक में 2 ड्रेंचिंग होते हैं, और जो 3 स्प्रे है वो गन्ना 40 दिन होने के बाद, 50 दिन होने के बाद और 60 दिन होने के बाद ये 3 स्प्रे हम बोलते हैं। इसको भी बहुत सारे किसानों ने सहारा है, लगभग लास्ट साल में हम 10 हजार एकड़ तक इसके ये किट किसानों के किसानों को पहुंचाए। इसकी कीमत भी बहुत कम रखी है, मैंने अभी बोला ना एक स्प्रे को एक किसान 1,000 के आसपास करता है, इसमें 5 एप्लीकेशन आते हैं।
इसका सिर्फ एकड़ का 600 रुपए है, 400 रुपए के 400 रुपए के आसपास एक स्प्रे और एक ड्रेसिंग का खर्चा आएगा। और जो गन्ने में शुरुआत में रूटिंग के समस्या है, जर्मिनेशन की समस्या है, बहुत जगह पे साल्ट इंडेक्स बाय सॉइल का, बहुत जगह पे रूटिंग की ये टिलरिंग की समस्या है, तो ये पूरी समस्या ये एक कीट की माध्यम से हम कम कर सकते हैं। बहुत जगह बहुत इसमें क्या आता क्या है, ये जो कीट बनाए हैं हमारे ही एक साइंटिस्ट है, हमारे यहाँ के रिटायर्ड साइंटिस्ट महिपति जाधव सर, वो तो गन्ने के रिसर्च स्टेशन में एज अ सॉइल साइंटिस्ट काम करते थे। वो जो सॉइल साइंटिस्ट काम करते करते टाइम अभी वो रिटायर हो गए, पर 40 साल का उनका एक्सपीरियंस था गन्ने में। गन्ने में हम हमारे बहुत प्रॉब्लम्स गन्ने में है, तो वो हम उनको उनसे बात करके ही ये कीट में हमने डेवलपमेंट किया है। इसमें अमीनो एसिड, फुलविक एसिड, कुछ सीविड एक्सट्रैक्ट है, साइटोकाइनिन है, विटामिन है, कुछ पीजीआर है जो बडिंग के लिए इम्पोर्टेंट है, वो लगभग उस टाइम टू टाइम गन्ने में क्रॉप स्टेज के हिसाब से डाले हैं। तो ये एक है कि गन्ना मास्टर एग्रो इंडस्ट्रीज प्राइवेट लिमिटेड, ये जो फर्म है, ये फर्म करता है तो और कुछ फैक्ट्रीज है अभी, तो उनका हमने बहुत आगे चल के आउट ऑफ द इंडिया क्या चल रहा है गन्ना मास्टर एग्रो इंडस्ट्रीज प्राइवेट लिमिटेड का, तो इंडिया भी ऑनलाइन कंसल्टेशन बहुत जगह पे गन्ना मास्टर एग्रो इंडस्ट्रीज कंट्रीज में ऑनलाइन कंसल्टेशन उनके हिसाब से हम अभी कर रहे। कोरोना चलते ट्रैवल करना अभी बहुत डिफिकल्ट है, तो आगे चल के नेक्स्ट ईयर में ये जो शुगर केन की टेक्नोलॉजी है ये आउट ऑफ द इंडिया में भी हम करने वाले हैं। एक चीज मैं अभी सभी किसान भाइयों को बताना चाहूंगा, अल्जीरिया नाम का एक नाम कंट्री है, और अल्जीरिया नाम की जो कंट्री है वहाँ पे फर्स्ट मैन अभी कमिल नाम का एक आदमी वहाँ का बिजनेसमैन है, तो वो गन्ने की फर्स्ट टाइम खेती करता है और उनकी हम असिस्ट कर रहे हैं, आगे तो वहाँ पे भी गन्ने की बढ़ सकते हैं। तो ये आउट ऑफ द इंडिया हमारा ये काम चल रहा है। इसमें ये जो कीट हमने बनाया है, ये कीट हम जो भी प्रोग्रेसिव किसान है उनके पास ही बेचने के लिए रखते हैं। ये इसको हमने एक टाइटल ही दिया है कि किसानों ने किसानों के लिए चलाई हुई एक कंपनी है ये, ऐसे तो ये किसान ही अपने हिसाब से जो कुछ डेवलपमेंट है इसमें ये किसान ही करते हैं, ये चीज चाहिए हमें, ये चीज नहीं चाहिए, ये डेवलपमेंट चाहिए, ये एक एक्सपीरियंस से होता है। और किसान भाई करते हैं, भी काउंटर पे ये अवेलेबल नहीं है, तो ये एक बेनिफिट है कि कम से कम रेट में ये किसानों को मिलता है। तो ये एक टेक्नोलॉजी का हिस्सा है, ये 5% ही हिस्सा होगा, लगभग मैंने जो चीजें बताई तो वो चीजें 95% गन्ना मास्टर टेक्नोलॉजी में है, तो हम गन्ने का यील्ड बढ़ा सकते हैं, वो वहां से हम ले सकते हैं। किसान भाई, लगभग 50 मिनट तक हमारा अभी ये सेशन हुआ है, कोशिश की थोड़ा हिंदी का मुझे भी प्रॉब्लम है, हिंदी में अच्छे से किसान भाई, तो हिंदी में मैंने ट्राई, मराठी में इससे भी अच्छा बोल सकता हूँ। चलो, बाहर पूरे भारत भर के किसान देख रहे थे, या एक दो कमेंट भी आए कि तो इंग्लिश में बात बताइए, पर इंग्लिश में सभी किसानों को समझ भी नहीं आएगा, इसलिए मिक्स लैंग्वेज चूज किया। कि एक एक दो अक्षय जी जो क्वेश्चंस है वो क्या क्वेश्चंस हम ले सकते हैं इसमें? ओके ओके। एक मंजुनाथ बोल के फार्मर एक पार्टिसिपेंट है, उनका पूछा था टेक्नोलॉजी यूज्ड फॉर द हार्वेस्टिंग ऑफ शुगर केन, मीन उन्होंने पूछा है भाइयों कि आप हार्वेस्टिंग के लिए कौन सी टेक्नोलॉजी यूज करते हो। देखिए, लगभग हमारे यहाँ पे 12 महीने का जो गन्ना है वो तो मशीन से अभी हार्वेस्ट हो रहा है, अभी कंबाइन हार्वेस्टर आया है गन्ने में, मशीन हार्वेस्टर, तो उससे ही हार्वेस्टिंग हो रहा है। पर जो 16-18 महीने का गन्ना है वो जो पूरा गिर जाता है वो तो मैन्युअली हमें यहाँ पे कट करना पड़ता है, मीन्स जब गन्ना पूरा गिर जाता है तो वो मशीन के पार्ट्स में नहीं आता,
उसमें बहुत ज्यादा लॉसेस हो जाता है किसान के। 12 महीने का गन्ना गिरता नहीं, पूरा खड़ा रहता है, और पेड़ी भी है वो भी गिरती नहीं। तो इसमें हम जो है कि मशीन यूज कर रहे हैं, पर बाकी का जो अड़साली प्लांटेशन का गन्ना है उसमें तो हमारे यहाँ पे मैन्युअल ही हार्वेस्टिंग होता है। बाकी एक ही यही क्वेश्चन है, बाकी कुछ क्वेश्चन है ये स्ट्रीमिंग लाइव भी चल रहा है फेसबुक पे, तो वहां पे भी आपके कुछ क्वेश्चंस होंगे तो वहां पे भी मैं ये सेशन होने के बाद मैन्युअली उस उन सभी हेलो क्वेश्चंस के आंसर दूंगा किसान। हेलो हाँ बोलिए हेलो बोलिए बोलिए बोलिए। डॉक्टर साहब, महेश जी प्लीज कंटिन्यू। आई थिंक उनका इंटरनेट कनेक्शन ब्रेक हो गया। आवाज आ रही? हेलो, हाँ आवाज आ रहा है। आवाज आ रही? हाँ हाँ आ रहा है। हाँ डॉक्टर साहब, मैं आपका फैन हूँ और आपका, मैं आपको शुगर केन में गुरु मानता हूँ। डॉक्टर साहब, मेरा 40 टन प्रति एकड़ लगभग निकलता, लेकिन आपकी वजह से मेरा 100 टन के पास जाएगा 1 एकड़ में। आपके मार्गदर्शन पर मैं चल रहा हूँ। ऐसे ही मार्गदर्शन आप पूर्ण देश को और अदर कंट्री में भी करो। मेरा एक क्वेश्चन था डॉक्टर साहब, यस जो कंटिन्यू। अभी जो शुगर केन की प्लांटेशन करने वाले हैं ना, ठंडी में जो अब क्या होता है, टेम्परेचर माइनस में जा रहा है, उसे क्या होता है, जो टिलरिंग जाती है ना, उसका प्रॉब्लम बहुत है। तो हमारे जो गन्ना मास्टर में है, ऐसा कौन सा है का जो प्रोडक्ट, जो टिलरिंग जो आ सकती है? मैंने पहले ही बताया था कि गन्ने में 3 सीजन में प्लांटेशन किया जाता है, जो शुरुआत में जून जुलाई में प्लांटेशन होता है, सितंबर अक्टूबर में प्लांटेशन किया जाता है, और दिसंबर जनवरी में। ये सितंबर अक्टूबर और दिसंबर जनवरी में प्लांटेशन किया जाता है, इस टाइम जो टेम्परेचर जब कम होता है तो प्लांट की एक्टिविटी बहुत स्लो हो जाती है, और स्लो होने हो जाने के बाद जो 45 डेज में हमें हम सेट प्लांटेशन करेंगे तो उस टाइम हमें टिलरिंग आना चाहिए, तो वो टिलरिंग बहुत कम आता है। एक एक स्लाइड आप दो एक साइड पीछे लीजिए और एक साइड। तो इसमें कुछ जीन हार्मोन हमने ऐसे दिए हैं जो 40 दिन को बोलते हैं, उसमें नाम का आता है, तो वो जब आप यूज करके आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे तो इसमें भी गन्ना का यूज किया है। या हमारे हमारे ही टीम मेंबर विजय मगदुम जी है, उनके फील्ड का क्रॉप है। तो महेश जी इस टेम्परेचर कम होने के बावजूद भी लास्ट ईयर में बहुत अच्छा टिलरिंग हमें मिला था मास्टर बोनस का यूज करने के बाद, तो यू कैन यूज दैट। और फर्टिलाइजर मैनेजमेंट इस टाइम में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस टाइम में आपको सल्फर बेस्ड जो फर्टिलाइजर है उसमें 20-20-0-13 नाम का जो आता है, तो ये सल्फर बेस्ड फर्टिलाइजर आप यूज करोगे तो मुझे इनकी समझ तो फर्टिलाइजर मैनेजमेंट में स्ट्रेस रिलीफ के लिए भी एक स्प्रे लेना बहुत जरूरी है। जब टेम्परेचर बहुत ही कम होता है तो उसमें मास्टर रिकवर नाम का आप हमारे घर मास्टर का एक प्रोडक्ट हमने डेवलप किया है सिलिका बेस, वो भी आप ले सकते हैं। तो उसमें स्ट्रेस भी टेम्परेचर की वजह से जो कम आ है प्लांट में अबायोटिक स्ट्रेस, वो अबायोटिक स्ट्रेस भी आपको कम हो सकता है। थैंक यू डॉक्टर। यस मैं बाकी पार्टिसिपेंट से भी पूछना चाहूँगा, अगर आपकी कोई क्वेश्चन, हाँ इफ देर इज एनी क्वेश्चन और क्वेरी, आप डायरेक्टली चैनल कर सकते हैं, डॉक्टर अंकुश कनेक्टेड हैं, आप चैट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हैं तो मैं आपको कैटर कर दूंगा। सर आपका अगर फ़ोन नंबर या कॉन्टैक्ट ईमेल मिल जाता तो फिर हम लोग चैट बॉक्स में डाल देते, अगर किसी आपको कॉन्टैक्ट करना है इसके बाद में भी तो। यस यस सर, मैं मेरा नंबर भी चैट बॉक्स में डाल देता हूँ, किसी को मुझे कॉन्टेक्ट करना है तो वो मुझे डायरेक्ट चेक कर सकते हैं। मैं मेरा नंबर भी बताता हूँ, 8275391731, फिर से बताता हूँ, 8275391731। मेरा आईडी भी आपको यहाँ पे मैं मेंशन करता हूँ, किसी को मेल पे भी कांटेक्ट करना है तो भी आप मुझे वहाँ पे मेल पे कांटेक्ट कर सकते हैं, तो वहाँ पे भी मैं आपके जो भी गन्ने के बारे में क्वेश्चंस है तो आंसर मैं दूंगा।
अगर कोई और क्वेश्चन और क्वेरी नहीं है तो फिर उसके बाद हम अभी सेशन क्लोज करते हैं. पार्टिसिपेंट्स, इफ यू हैव एनी क्वेश्चन और क्वेरी देन यू कैन डायरेक्टली चैनलाइज इट टू डॉक्टर अंकुश हु इज कनेक्टेड विद अस. ही इज आल्सो प्रोवाइडेड हिज फोन नंबर ऑन द ग्रुप, सो ही हैज स्पोकन हिज फोन नंबर. इफ यू सर, आपका फोन नंबर मैं चैट बॉक्स में डाल दूं इफ यू डोंट माइंड. सर 8275 1731 391731. सो हिज फोन नंबर इज ऑलरेडी गिवन ऑन द चैट बॉक्स. इफ एनीबडी वॉन्ट्स टू कनेक्ट और सेव, यू कैन डायरेक्टली कॉल और कॉन्टैक्ट हिम. ही बी मोर देन हैप्पी टू कॉन्टैक्ट, यू नो, क्लेरिफाई योर क्वेरीज और क्वेश्चन. इफ नॉट देन विल बी रैपिंग अप द सेशन. मिनट कंक्लूड करना चाहूंगा यस सर कि प्लीज. हाँ यस नियम ने अभी ये जो किसानों के लिए किसान मित्र ये प्रोग्राम अटेंड करता हूँ महेश जी जो हम नियम में वो ही इज अ वेरी काइंड पर्सन और महेश सर ने और नियम के पूरे टीम ने मुझे यहाँ करने का मौका दिया जो है किसानों को बताने का मुझे नहीं। कभी भी आपको कोई भी क्वेश्चन आए तो आप कभी भी मुझे नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हैं। थैंक यू। ओके धन्यवाद। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच डॉक्टर अंकुश. सो विद दिस आई वुड लाइक टू क्लोज द सेशन. बिल्कुल थैंक यू सो मच डॉक्टर अंकुश चमोले फॉर कॉम्प्रिहेंसिवली एंड बहुत डेप्थ में एक्सप्लेन करने के लिए हमारे फार्मर्स, हमारे सारे किसान भाइयों के लिए और ऑल दोज हु आर कनेक्टेड विद अस. थैंक यू टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स एक्टिवली पार्टिसिपेट करने के लिए, महेश फॉर हिज क्वेश्चंस एंड क्वेरीज, एवरीबडी हु इज कनेक्टेड विद अस. सो विद दैट नोट आई थिंक वी विल क्लोज द सेशन नाउ. आई विश यू ऑल अ सेफ डे एंड टेक केयर एवरीवन. गुड डे. थैंक यू. थैंक यू. ओके.